नमस्कार, माहौल हिंदी समाचार में आपका स्वागत है और मैं हूं शेख इस्माइल। आदिलाबाद जिले में भारी बारिश है। जिला केंद्र से लेकर सभी मंडलों में भारी बारिश हो रही है। खेत खलिहान में भी पानी का जलभराव नजर आ रहा है। बुधवार से नॉन स्टॉप बारिश ने दिक्कतें पैदा कर दी है। अलग अलग ठिकानों पर पानी का प्रकोप और कुदरत का पलहाड़ दिखाई दे रहा है। कई सारे रास्ते बंद हो चुके हैं। एक गांव से दूसरे गांव को जोड़ने वाले रास्ते पर भी पानी का बहाव है। तालाब से पानी लबलबा गया है। पुल के ऊपर से देखा गया तो सड़क समंदर बन चुके हैं। परियोजनाओं में पानी भरपूर है। अधिकारियों का कहना है कि जिले में अब तक सामान्य से ज्यादा बारिश दर्ज की गई है।